किसी का पेमेंट ब्लॉक हो गया है। आपके पेपर चेक करने पड़ेंगे। पापा हमारा ऐड गलत छप गया है। वेबसाइट चलो। आपके पेपर चेक करने पड़ेंगे। पापा हमारा ऐड गलत छप गया है। वेबसाइट चलो। सर मुकेश का पेमेंट ब्लॉक हो गया। पेपर चेक करने पड़ेंगे। पापा हमारा ऐड गलत छप गया है। वेबसाइट चलाने में এইভাবে গেছি তো আই বাবু सर कोई